ओरिजिनल केसर आपको पतंजलि से मिलती है। अब एक एक चीज का कितना प्रचार करें भैया, इतना प्रचार करेंगे तो सारा पैसा तो उसी में डूब जाएगा। हम आपको ओरिजिनल केसर देते हैं, ओरिजिनल शिलाजीत देते हैं। ये शिला तुलसी तो बताया ही बताया। किसी को ज्यादा ही ठंड लगती हो ना तो सुबह पानी गर्म करो, ये केसर है एकदम ओरिजिनल। जोरदार ताली बजाओ इसके लिए। मुंह में डालते ही पता लगेगा। आजकल नकली बनती है केसर, ईरानी और कश्मीरी तो छोड़ो, ये अब मैं कुछ शहर तो इसके लिए बदनाम थे। अब नाम ले दूंगा तो कुछ कहेंगे स्वामी जी हमारे शहर का नाम बदनाम कर रहे हैं। अब चलो छोड़ो, क्या कहना। कुछ जगह नकली केसर की फैक्ट्रियां लगा रखी हैं लोगों ने, उसमें एसेंस डालते हैं, फ्रेगनेंस डालते हैं, केसर जैसा तैयार कर देते हैं आजकल तो। अब देखो ये तो ओरिजिनल है, ये पुष्प ऑर्चिड, और ये देखो ये ऑर्चिड के 3 रूप तो यहाँ सामने रख दिए। पूज्य स्वामी मुक्तानंद जी महाराज जी को प्रणाम है, इतने सुंदर सुंदर पुष्प हमें दे करके गए। देखो आजकल ऐसे सेम नकली बन जाते, ऐसे सेम नकली बन जाते, पता ही नहीं लगता असली है कि नकली है। केसर 2-3 पंखुड़ियां मुंह में डाल लो और उससे रंग भी निखर आता है, रूप भी निखर आता है, और वो एसिडिटी आदि भी नहीं करता। थोड़ी लेना, 2-3 पंखुड़ियां बस। शिला तुलसी के ड्रॉप ले लेना 2। तीसरा, गर्म पानी में, उठते ही गर्म पानी में शिला तुलसी अथवा शिलाजीत डाल दो और थोड़ा हनी डाल दो, थोड़ा सा शिलाजीत और हनी एकदम। ये कॉफी का भी 100 गुना बाप है। अब कॉफी लोग गर्माहट के लिए पीते हैं ठंडे एरियो में, ये शिलाजीत है, शिलाजीत लिक्विड, शिलाजीत सत बोलते हैं इसको। अब जिनको ये सब नहीं करना हो तो अश्वशिला और अश्वगंधा का और शिलाजीत का अश्वशिला कैप्सूल बना रखा है हमने, वही सुबह 1 ले लो। ये शिलाजीत और अश्वशिला का कैप्सूल बना रखा है, ऐसे ले लो। जिनकी इम्यूनिटी कमजोर होती है उनको भी ठंड लगती है, और जिनको कफ कोल्ड रहता है उनको भी। तो कफ कोल्ड के लिए 1-2 ये, 2 ये, गला पूरा साफ और मीठी मीठी भी है, कंठामृत, पूरा अंदर का गला गुला साफ। किसी की तो ऐसे करो ना तो अंदर खुर खुर बजता है, इधर जमाओ इधर जमाओ। तो अणु तेल मैं भी रोज डालता हूं आजकल। जिनकी नाजुक प्रकृति है बादाम रोगन डाल, अणु तेल बढ़िया वैसे। और जिनको ज्यादा ही कफ यहाँ सब पूरा जम जाता है ऐसे पूरा कफ, खाली नाक में, गले में, फेफड़े में नहीं होता, पूरे शरीर में फैलता है, मोटापा बढ़ाता है। इकट्ठा हो जाए एक जगह तो गांठ कर देता है, जिसको सिस्ट बोलते हैं। ये जो सिस्ट हो रखी है ना, लाइपोमा, बेनाइन एंड मैलिग्नेंट सिस्ट, द रॉ मटेरियल इज कफ। कफ के कारण से सिस्ट बनती है, कफ के कारण से मोटापा बढ़ता है, कफ के कारण से इन्फ्लेमेशन बढ़ता है। तो अणु तेल, और जिनमें ज्यादा है तो ज्योतिषमती डाल लो। 1 बोतल में 10 बूंद पर्याप्त है। तो फिर अंदर से सारा बलगम बाहर, और नया बनेगा नहीं। ब्रोनकोम और कंठामृत खा लेना। और किसी की इम्यूनिटी कमजोर हो तो इम्यूनोग्रिट पाउडर, इम्यूनोग्रिट वटी और इम्यूनोग्रिट गोल्ड तो इतना जबरदस्त है। जिनको बार बार सर्दी जुकाम बुखार होता था ना, इम्यूनोग्रिट जबरदस्त है। कुछ मेरे से कहते बाबा जी आप ये सर्दियों में भी, दिसंबर जनवरी में भी ऐसे ही बैठे रहते हो, क्या सच में आप शिलाजीत खाते हो? सच में मैं शिलाजीत नहीं खाता, मेरी प्रकृति थोड़ी गर्म है, तो मैं शिलाजीत खाऊं तो फिर ज्यादा ही क्रांति आ जाएगी।
बोले बाबा जी अभी वाली गर्मी नहीं झेल रही जमाने से। मुझे बड़ा सोच सोच के बोलना पड़ता है, इतने झूठ फैले पड़े हैं, सामाजिक झूठ, धार्मिक झूठ, राजनीतिक झूठ, आर्थिक झूठ, शिक्षा के नाम पर, चिकित्सा के नाम पर झूठ, भगवान के नाम पर झूठ। और हम पैदा हो गए महर्षि दयानंद के कुनबे में। उन्होंने पाखंड खंडनी पता का अड़े हरिद्वार में आके गाड़ी थी, तो वो कई बार हमसे झिलता नहीं बोल देते, तो फिर लोग बोलते बाबा जी ज़्यादा पंगे हो जाएंगे, शिलाजीत मत खाया करो। तो मैंने शिलाजीत खानी ही छोड़ दी, कर लो भस्त्रिका। और देखो कैसे, फिर मैं क्या करता हूं, पूरा हनुमान चालीसा और पूरा हनुमान चालीसा, शिव सहस्रनाम, विष्णु सहस्रनाम, दुर्गा सहस्रनाम पूरा ही कर देता हूं इसी में भस्त्रिका में। ये मेरा ओरिजिनल स्टाइल है भस्त्रिका का, तुम मत करना समय से उथल पुथल मच जाएगी।